बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर नवीद हेल्थ केयर में आप लोगों को खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा प्रोग्राम नज़ला ज़ुकाम, गले की खराश और खांसी पर है। आप लोग जानते हैं कि जैसे ही मौसम बदलता है नज़ला ज़ुकाम, फ्लू और खांसी जैसी तकालीफ घेर लेती हैं। नाक से पानी निकलने लगता है, गले में खराश होती है और खिच खिच की कैफियत होती है। सर में दर्द और बुखार भी हो जाता है। नज़ला ज़ुकाम और खांसी जैसी अलामात लेकर जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपको पावरफुल एंटीबायोटिक्स देते हैं, जिससे आपको फौरी आराम तो मिलता है लेकिन उससे आपकी सेहत बुरी तरह मुतासर होती है। ये एंटीबायोटिक्स कुव्वत मुदाफ़ियत को कम करते हैं, लेकिन आज के प्रोग्राम में मैं आप लोगों को जो कुदरती नुस्खा बताऊंगा उससे ना सिर्फ आपका नज़ला ज़ुकाम और खांसी दूर होगी बल्कि आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत में भी इजाफा होगा। अब हम चलते हैं नुस्खा की तरफ, लेकिन नुस्खा बताने से पहले मैं एक छोटी सी बात करना चाहता हूँ। वो बात ये कि आप लोग प्रोग्रामों के नीचे जो कमेंट्स करते हैं और उन कमेंट्स में जिस मोहब्बत का इजहार करते हैं, मैं आपकी उस मोहब्बत का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। आपका शुक्रिया अदा करने के लिए यकीनन मेरे पास अल्फाज नहीं हैं, लेकिन हकीकत तो ये है कि आपके ये कमेंट्स मेरे लिए किसी टॉनिक से कम नहीं। मैं यहाँ पर आप सब लोगों के नाम भी लेना चाहता हूँ, लेकिन माशाल्लाह नामों की फहरिस्त इतनी लंबी है कि एक प्रोग्राम तो कुछ भी नहीं है। मैं इसी बात पर इत्तफा करता हूँ और एक बार फिर आपकी मोहब्बतों का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। अब हम चलते हैं अपने नुस्खा की तरफ। नुस्खे का पहला जुज है हल्दी। हल्दी एक ताकतवर कुदरती एंटीबायोटिक, एंटीवायरल और एंटी फंगल खसूसियात रखती है। ये दर्द को भी कम करती है। एंटीऑक्सीडेंट खसूसियात की वजह से ये कुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाती है। हल्दी की मिकदार आपने आधा चम्मच छोटा चाय वाला लेना है। दूसरे नंबर पर हमारे पास जो चीज़ है वो है अदरक। अदरक भी खांसी, नज़ला ज़ुकाम में बहुत मुफीद है। ये जरासीम का खात्मा करता है। सर दर्द और बुखार में भी मुफीद है। अदरक का आपने एक छोटा टुकड़ा लेना है, तकरीबन 1 इंच के बराबर टुकड़ा हो और 1 फिंगर के बराबर मोटा हो। इसको आप बारीक कर लें या फिर कूट लें। अब इसको बनाने का तरीका सुन लें कि 1.5 कप पानी में दोनों चीज़ें डालकर हल्की आंच पर पकाएं, साथ साथ चम्मच भी हिलाते रहें। पानी जब 1 कप रह जाए तो इसको छान कर इस पानी में एक छोटा चम्मच शहद शामिल करके पी लें। गले की खराश और सोजश में शहद बहुत ही मुफीद है। इसको आप दिन में 2 मरतबा और कम से कम 5 से 7 दिन रेगुलर ज़रूर इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपका नज़ला ज़ुकाम, खांसी और बलगम का खात्मा होगा। इस नुस्खा को इस्तेमाल करने का एक और तरीका भी है। 1 कप गर्म पानी ले लें और उसमें 1 चम्मच अदरक का रस, आधा चम्मच छोटा चाय वाला हल्दी और 1 चम्मच छोटा चाय वाला शहद शामिल करके पी लें। दोनों तरीकों में जो आपको आसान लगे वो आप इस्तेमाल कर लें। प्रोग्राम से मुताल्लिक़ अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर करें। इसी के साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अपना, अपने अहल खाना और अपने दोस्तों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, वस्सलाम।